So hello everyone and welcome back to another video. I hope you guys are having a great day and I hope you all are fine. So guys, you must be thinking कि बहुत टाइम बाद आज मैं वीडियो बना रहा हूँ तो थोड़ा मेरे को भी अजीब लग रहा है, बट इट्स लाइक शुरू तो करना ही है फिर से. लॉकडाउन हो गया था, इसका मतलब ये थोड़ी ना कि वीडियो बनाना बंद कर देंगे. सो बेसिकली जो मैंने पीसी बनवाया था अपने एक दोस्त का बहुत टाइम पहले, आज एक और दोस्त ने पीसी बनवाना है एंड अराउंड सेम स्पेक्स रहेंगे, मतलब अभी के डेट के स्पेक्स जो अप टू डेट स्पेक्स होंगे वैसे ही रहेंगे. बजट उतना ही आई गेस 60, 70 या 80 के अराउंड रहेगा. एंड ऑल्सो रिसेंटली मैंने भी कुछ चीज़ें अपग्रेड कराई है. द थिंग्स आर हियर. यस, i5-10400F में मैंने अपग्रेड करा दिया एंड आई ऑल्सो चोज द बेसिक बोर्ड जो कि गैलेक्स का H410M है. सो गाइज इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा. सो गाइस देयर इज़ अ स्लाइट चेंज इन द प्लान. मैं कुणाल के साथ जा रहा था पहले, बट देन मैंने सोचा कि छोड़ो यार रैपिडो में ही चलते हैं. तो रैपिडो वाले भैया आ गए. भैया आप 2 मिनट कैमरा पकड़ोगे? तो गाइस मजाक कर रहा हूँ, ये रैपिडो वाले भैया नहीं है. लास्ट वीडियो जो नेहरू प्लेस की थी वो कान्हा था, राइट? तुम्हें याद होगा कान्हा था. सो गाइस बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि कंप्यूटर एम्पायर एग्जैक्टली किधर है. सो जो मेन रास्ता है वो नेहरू प्लेस का, वहाँ से एंट्री लो, लेफ्ट साइड का हो एंड सेकेंड स्टेयर केस पे सामने ही कंप्यूटर एम्पायर है. एंड दिस इज़ नॉट द मेन शॉप, मतलब आई डोंट नो ये मेन शॉप ही है, बट ऑफिस ऊपर की साइड है. तो मैं ऑफिस भी दिखा देता हूँ साथ साथ चल के कि एग्जैक्टली किधर है. ठीक है, दिस इज द मेन शॉप. राइट अराउंड दिस इज द शॉप यहाँ पे मेन. और गाइस तो ऐसा था कि मैंने लास्ट टाइम जब यहाँ पीसी बनाया था तो वो 1.5 साल पहले बनाया था. इस वीडियो पे बहुत अच्छा रिएक्शन आया था. सो बहुत लोगों ने बोला था कि फिर से वीडियो बनाओ, बट बीच में लॉकडाउन हो गया था तो मेरे पास टाइम नहीं था. बट 3 दिन पहले मैं आया था पीसी बनवाने, नॉट बनवाने, अपग्रेड कराने आया था अपना ही पीसी. सो अनिल भैया से मैं उस दिन बना नहीं पाया था, मिल भी नहीं पाया था अच्छे से. सो भैया उस दिन आपने मेरे को एक छोटी सी चीज पूछी है. पहले बताओ आप कैसे हो? बढ़िया सब? बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. हाँ तो बेसिकली आज भी हम एक नया पीसी बनवा रहे हैं. सेम मतलब सेम तो नहीं, जो पिछला बनवाया था उससे अच्छा बनवा रहे हैं. एंड जीपीयू का थोड़ा एक चीज है, जीपीयू का ऐसा है कि भैया ने मेरे को बताया रेट ज्यादा है. तो मेरा एक दोस्त था, उसे लगा कि रेट ज़्यादा नहीं है तो वो मेरे को दूसरी शॉप में लेके गया. एंड दूसरी शॉप में भी हमने पूछा तो जितने यहाँ का रेट था वो उससे भी 2-3 हज़ार ऊपर था. बेसिकली भी भैया ने हमारे लिए बहुत अच्छी चीज़ करी है. भैया ही बताएंगे जीपीयू का. देखिए हम लोग बेसिक है ना, स्टूडेंट के लिए तो हेल्प करती है. हमने अभी देखे कि जीपीयू इतने महंगा है तो मैंने इनको गाइड किया है कि मैंने कहा अभी मत लो, तो एटलीस्ट मेरे से कोई भी ग्राफिक्स कार्ड ले लो. आफ्टर 1 मंथ आप मेरे को रिटर्न कर दीजिएगा और मैं आपको 2060 दे दूँ जो पुराना प्राइस पे था. एटलीस्ट आपका बचत हो जाए. एक महीने कुछ आप नहीं जा रहा, बट आप 10-15 क्यों नुकसान करें. यहाँ पे जितनी सब चीज़ें वो हेल्प करती हैं, बट हम लोग भी ऐसे कंसिडर कर लेते हैं क्योंकि एज वेल एज हम स्टूडेंट के लिए हम करते हैं. और जो आयुष है वो बहुत पुराना कस्टमर है, उसने काफ़ी कस्टमर दे रखा और वो उसी कस्टमर को देते हैं जो रिलेबिलिटी अच्छा कस्टमर हो. और मतलब हमें भी लगे कि उस टाइम कस्टमर से अच्छे कस्टमर बात कर रहे हैं. तो डेफिनेट अभी ग्राफिक्स का लेने का तो मेरे हिसाब से तुक्का नहीं. आफ्टर 1 मंथ 15 डेज तो आई विल जस्ट कॉल यू आयुष, मैं बता दूंगा कौन सा ग्राफिक्स कार्ड लेनी चाहिए और सही प्राइस में आ जाए. और बाकी आयुष ने कुछ दिन पहले जो सवाल किया था कि आप लोग कुरियर का शीन था कि आप डिलीवर क्यों नहीं करा. बिल्कुल डेफिनेट कुरियर तो हम करते हैं और शिफ्टिंग करते हैं. अभी यही बात हो रहा था, मैंने कहा आप गिरा दो और टूट दो, फिर भी हम उसका रिजल्ट वही होगा कि सक्सेसफुली 100% हो जाए. क्योंकि हमारे पीछे इतने अच्छे रिलेशन में हम काम करते हैं. हमारे जब बिना बिल की काम ही नहीं होती और विदाउट बिल में हम काम करते हैं. हम ट्रस्टेड बंदे हैं और सामने वाला कस्टमर बिल्कुल ट्रस्टेड बंदा हम ढूंढते हैं. हम सबसे भी काम नहीं करते, इसलिए हम बढ़िया कस्टमर से काम करने की कोशिश करते हैं. तो मैं तो चाहूँगा कि आप लोग बढ़िया से सिस्टम बनाओ और मौज लो. जहाँ पे दिक्कत परेशानी है जस्ट मेरा नंबर रखो और हमें कॉल करो, 100% आपको हेल्प करेंगे. और अभी और एक सवाल था कि गैलेक्सी वाले बोल रहा था, बट गैलेक्सी अच्छा ब्रांड नो डाउट. मैं तो कहूँगा कोई भी ब्रांड सस्ता वो ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता. ब्रांड तो जैसे एनवीडिया बनाने वाला एनवीडिया और इंटेल का चीज है, ये तो एक ब्रांड हो गया. एनवीडिया जो था गैलेक्सी वो थर्ड पार्टी ब्रांड है.
तो मेरे हिसाब से गैलेक्सी भी गुड ब्रांड। वो MSI जोटा आसूस वो ब्रांड का खाते हैं, ब्रांड है आसूस। जैसे कहते हैं मेरे 10 तो ब्रांड का मैं खाऊंगा, मेरा मार्केटिंग इतना पैसा लगता है, मेरा सुपरस्टार बंदा है, मैं सुपरियर एग्जीक्यूटिव रखा हूँ, मैं आपका इतना होर्डिंग लगाता हूँ, तो उसका भी खाते हैं। चलो एज वेल एज गैलेक्सी इज गुड, बट आज इसमें अच्छा सिस्टम बना रहे हैं चप्पल से। और हमने एक लास्ट टाइम भी और एक बना रहे सिस्टम 3960X जो थ्रेडर यस, जिसके अंदर हम 256 के 4 टीके लगा रहे हैं। और ये आयुष का कोई फ्रेंड ही बनाने आएगा, तो आयुष ऐसे ऐसे क्लाइंट भी देता है, तो हमसे चाहेंगे कि आयुष का यूट्यूब फेमस हो और बढ़िया से सवाल है। अब आफ्टर इसके बाद जो सिस्टम बनेगा उसके बाद हम आपको एक और एक वीडियो भी देंगे, अभी तो बनाने जा रहे हैं, तो बनने दो, फिर उसका एक वीडियो अभी बहुत चीज़ें आगे थैंक यू, थैंक यू। पीसी खोल लेते हैं। हाँ डेफिनेटली। ये देखो हमारे कस्टमर कितनी हेल्प कर रहे हैं। खुद अपना सामान करोगे, अभी असेंबल भी खुद करेंगे। भाई असेंबली का पैसा मेरे को देना, ठीक है? पहले ढालता नहीं पैसा, फिर आप पूछ रहा था। हो गया डन। और क्या मैं उसे बोल रहा हूँ पावर का दीजिए, ले लेंगे उसी से, अभी जवान दे देंगे उसको। 500 तुम डाल देना, 500 मेरे को, 500 उससे ले लेंगे। हो गया आपके ऐसे 2 फुट में 600 फिर लीजिए, बात कर हो गया, बात कर टैक्स नहीं लेंगे। खुला ना लैपटॉप है। सो गाइज इस पर्टिकुलर बिल्ड के लिए हमने यूज़ किया है Ryzen 5 5000 सीरीज का 5600X प्रोसेसर, जो कि एक 6 कोर 12 थ्रेड्स प्रोसेसर है विद मैक्स स्पीड ऑफ 4.6 GHz एंड बेस स्पीड ऑफ 3.7 GHz, 4.6 GHz ऑन 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स। भाई बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग प्रोसेसर है। एंड टू बी ऑनेस्ट अभी नेहरू प्लेस में थोड़े स्टॉक्स कम हो रखे हैं, दैट इज़ वाई थोड़ा क्या बोलते हैं एक्सपेंसिव है। बट ट्रस्ट मी, इस प्रोसेसर ने बेंचमार्क्स में Ryzen 7 3700X को बीट कर दिया, एंड विच इज़ अ ग्रेट थिंग। सो सेकेंडली हमने जो अपना क्या बोलते हैं पावर सप्लाई, यू गाइस मस्ट बी थिंकिंग कि हमने एटम का क्यों चूज़ किया है, क्योंकि जिस दोस्त ने पीसी बनवाया यार उसके घर पे मतलब स्टेबलाइजेशन और स्टेबलाइजर एंड ऑल सब ऑलरेडी फिटेड है, एंड यूपीएस भी है, स्टेबलाइजर भी है, तो पावर सर्ज इतना ज़्यादा आता भी नहीं है। तो हमने इसलिए ब्रोन सीरीज़ का लिया एंड ऑल्सो एंटेक का लिया है, क्योंकि ठीक है कॉस्ट एफिशिएंट भी है एंड हमारी पूरी बिल्ड एंटेक की तरफ जा रही है, तो हमने सोचा क्यों ना हम एंटेक का ही ले। फॉर द मदरबोर्ड वी चोज B550 टॉमाहॉक, जो कि मेरे हिसाब से तो बेस्ट इन बजट भी क्या, बजट से तो थोड़ा ऊपर ही जाता है, बट बेस्ट मदरबोर्ड है। अगर तुम RGB भी चाहते हो, हर चीज़ मतलब यू विल फाइंड एवरी काइंड ऑफ पोर्ट्स इन दिस मदरबोर्ड, हर एक चीज़ मिलेगी एंड टॉप क्वालिटी का मदरबोर्ड है। MSI का ऑब्वियसली तो टॉप क्वालिटी का होगा ही, एंड द बेस्ट थिंग कि RGB सपोर्ट है, फुल पावर RGB सपोर्ट है इसमें। एंड फॉर द थर्मल्स, पहले तो हमने सोचा था कि यार हम बेसिकली जो स्टॉक कूलर है वही लगवा दे, एंड ऑलमोस्ट जो भैया असेंबल कर रहे थे उन्होंने लगा ही दिया था। तो इन दी एंड मतलब जो मेरा दोस्त था उसने सोचा कि यार क्यों ना हम एक AIO के लिए चले जाए, तो मैंने बोला क्यों नहीं यार AIO देख सकते हैं हम। सो इन दी एंड वी डिसाइडेड, हमने अनिल भैया से पूछा कि भैया कौन सा लगवाए हम, एंड दे सेड ही सेड कि एंटेक का भी आता है भाई एक कूलर H2O, जो कि जिसकी जो मेन क्या बोलते हैं जो प्रोसेसर के ऊपर तुम्हारा रेडिएटर लगता है एंड ऊपर जो वो लगते हैं वो पूरे के पूरे RGB है, मतलब वो दोनों एक साथ कलर चेंज करते हैं। तो मैंने बोला ठीक है यार वही लगवा दो, एंड ये भी मतलब बाकी ब्रांड्स के मुकाबले बहुत कॉस्ट इफेक्टिव था। I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain.
running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll stay eternal. Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around. Just get सो गाइज द होल बिल्ड लुक्स समथिंग लाइक दिस. मैंने कीबोर्ड भी Zebronics का मैकेनिकली दिलवाया उसे. मैंने बोला चलो अगर तेरे को बेसिक भी चाहिए तो अच्छा ही लेंगे. एंड दिस इज़ द इनसाइड ऑफ द केस. मतलब बहुत ही अच्छा ना वाइट थीम आ रहा है. जो DP501 केस हमने चूज़ किया है भाई, बहुत ही ज़्यादा प्यारा केस है. एंड इट काइंड्स ऑफ लुक्स लाइक द NZXT H510. मतलब एग्जैक्टली नहीं लगता. एंड तुम लोग ये मत बोलना यार कमेंट में कि भाई कहाँ लगता है क्या लगता है, बट मेरे अकॉर्डिंगली ये केस बहुत ज़्यादा सिमिलर है. आई मीन बहुत ज़्यादा भी नहीं बट सिमिलर है, क्योंकि इस पूरे केस में लाइटिंग, इवन मैं तो ये बोलूँगा कि जो NZXT की लाइटिंग है, जो H510 है, उसमें बेसिक लाइटिंग नहीं होती. इसमें हमें 2 बेसिक स्ट्रिप्स दे रखी है जो कि कलर चेंज करती है, विच इज़ अ ग्रेट थिंग. एंड मॉनिटर भी भाई साहब हमने एसर का 27 इंचेस का 144 हर्ट्ज लिया है, जो कि नाइट्रो का एग्जैक्ट मॉडल्स एंड जो प्राइस है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा. एंड आई होप यू गाइज एंजॉयड द वीडियो. एंड बिफोर एंडिंग द वीडियो आई वॉज टॉकिंग अबाउट द Galax motherboard and the processor that I chose for my build. तो मैंने Galax का मदरबोर्ड लिया यार. इट्स द फर्स्ट टाइम आई एम ट्रस्टिंग Galax. आई गेस कैमरा में वो थोड़ा इन्वर्स होके आ रहा है. तो मैंने बेसिक बोर्ड लिया था. मैंने सोचा यार अभी थोड़े टाइम के लिए मैं अगर अपग्रेड करा रहा हूँ तो मैं कोई महंगी चीज़ में इन्वेस्ट क्यों करूँ. पहले मैं Gigabyte का B460M Aorus Pro ले रहा था, बट मैंने सोचा भाई कि चलो अभी थोड़ा कम ही लेते हैं. एंड फॉर द प्रोसेसर आई चोज द i5-10400 है. भाई बहुत सॉलिड प्रोसेसर है एंड बैंग फॉर द बक है. मुझे ये टोटल अपग्रेड 9000 का पड़ा, बिकॉज जो मेरा पुराना मदरबोर्ड पुराना CPU था वो 9000 का एक्सचेंज में चला गया. ऑल थैंक्स टू अनिल भैया एंड कंप्यूटर एम्पायर, क्योंकि उन्होंने ही मेरे को असिस्ट किया कि बेस्ट रेट इसका 9000 जाएगा. एंड माई ओल्ड मदरबोर्ड was I guess B250M Mortar MSI and i5-7500, जिसका मुझे बेस्ट प्राइस मिला 9000. सो आई होप यू गाइज एंजॉयड द वीडियो. एंड कोई भी कमेंट, मतलब कमेंट क्यों बोल रहा हूँ मैं, कोई भी अगर तुम्हारे पास प्रॉब्लम है या कुछ है वीडियो से रिलेटेड या बिल्ड से रिलेटेड या कुछ भी रिलेटेड, सो नीचे कमेंट सेक्शन में तुम लिख सकते हो. एंड कोई भी क्वेश्चन है तो वो भी कमेंट सेक्शन में लिखो. So guys, again I hope you enjoyed the video. See you next time. This is Indian Firebolt signing off.